ये लड़की चिकन खा रही है, देखते हैं क्या करता है। ये खा नहीं पा रही है, किसी को देख रही है। ओह माय गॉड। सोच रही मैं वो खाने के टाइम पे उसमें से आवाज़ क्यों आ रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या करना चाहती है।真的是，真的吃海吃，要讲干